अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ और आप चाहते हैं कि जब भी नई वीडियो आए तो आपको फ़ौरन पता चले तो मेक श्योर सब्सक्राइब एंड प्रेस बेल आइकॉन। एक लेडी हमारे पास, तो जानेंगे कहाँ से आई है, क्या प्रॉब्लम था, फिलहाल कैसी है और क्या रिजल्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको पता है कि क्या करना है। आपको मेरे ये जो पेज है फेसबुक का, इस पेज को फॉलो करना है एंड यूट्यूब चैनल में अगर देख रहे हैं आप मेरा, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है कि नया वीडियो आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो मैम। जी सर। क्या नाम है आपका? मेरा नाम नामी मेपो। नामी मेपो जी ठीक है। कहाँ से आई हैं आप? सर हम दिबांग, अरुणाचल प्रदेश, दिबांग वैली, अनिनी। अनिनी, ओके ग्रेट। तो अनिनी से आई है मैडम, बहुत दूर से आई हैं। तो जानेंगे क्या समस्या था आपको यहाँ आने से पहले? सर मेरा पूरा यहाँ में पीछे ऐसे गार्डन में बहुत दिन से दर्द था। यहाँ आने से पहले तो 4-5 दिन तक तो हम उठा ही नहीं पा रहा था, ऐसे ऐसे लेट के जैसे जैसे करके यहाँ आया था। तो अभी जैसे तैसे ही है? नहीं अभी तो ठीक है सर। ठीक है, अभी उठा पा रही हैं, हिला पा रही हैं, घुमा पा रही हैं? जी सर। ठीक है, तो अभी हम ज़्यादा लेट नहीं करेंगे, आपका सेशन को शुरू करेंगे। क्रुक जी उतर के देखिए कैसा लग रहा है। ठीक है सर। चलिए चल के देखिए। ठीक लग रहा है सर। क्या ठीक लग रहा है? ये पीछे का जो पेन था वो अभी तो ठीक ही हो गया था। ऐसे घुमाइए, घुमा के देखिए, पूरा रोटेशन चेक कीजिए आप। राइट रोटेशन, लेफ्ट रोटेशन। 아니 지금 하는 거나 에자면나 린조 ताना रुचि से ना दो इसी से एक के पूरा पाया था ना आनी जे ने के भाई ने एजमा बाली परमा ई ने एने एजमा ट्रीटमेंट है ना पूरा पार में। ठीक।